It's a very good morning. So we were doing example number 8, chapter number 7. So let us continue with that. Example number 8. P is equidistant from the two lines L and M, which are intersecting, and A is given to be their point of intersection. L and M, they are given to be intersecting line, intersecting at the point A. There is a point P which is equidistant from L, and M. So whenever we are talking about the distance of a certain point from the another point, that distance is always in the form of perpendicular. Okay? So it will be formed like 90 degrees. So what the question is, he says, show that line AP bisect the angle between them. If I joined A and P, I will got a line AP. And we need to prove that this line AP, it bisect the angle between L and M. L and M ke beech ka jo angle hai, this angle is between L and M, this angle A. We need to prove that AP, it bisect angle A. So let us mark it to be angle 1, it to be equal 2. That means indirectly we need to prove angle 1 is equal to angle 2. There is it properly. Job face wash karo. We need to prove angle 1 is equal to angle 2. That means AP bisect angle A. When we say that the point is equidistant from the lines, that means point P ka B se distance, which is PB, or point P ka M se distance, which is PC, they are given to be equal. Ye dono cheeze hame equal denge. Right, and this angle 1 and 2 are proved to be equal. So hame wahi wale do triangles lene hote hain jisme hamare angles baithe hue hain jinko hame equal prove karna hai. So let me take angle A, triangle ABP and another triangle ACP. ABP and ACP, two triangles we are taking. In these two triangles, we all know by given PB is equal to CP. CP है यहाँ पे CP लिखिए, AP AP common, angle B is equal to angle C, 90 degree each. So there are, you can see this side, PB AP angle 1. क्या बात है विदितिका, RHS बहुत अच्छी बात है. ठीक बताया फिर भी घबरा रही है. देख ले RHS ही है, SAS हो ही नहीं सकता, क्योंकि SAS अगर होता तो एंगल साइड के बीच में इंक्लूड होता. 90 डिग्री के ऑपोजिट AP, हाइपोटेन्यूज, राइट एंगल, हाइपोटेन्यूज एंड वन साइड. खुश हो जा, आज तो ठीक बताया पहली बार में ही बिना किसी से सुने. सो बाय RHS रूल by RHS, triangle ABP congruent to triangle ACP. This is Ritika from 9C telling the right rule, that it is RHS rule which should be applied to do this congruency. So right, so triangles congruent by CPCT, angle 1 is equal to angle 2. When we prove angle 1 is equal to angle 2, what it means? AP bisect angle A. Ek bar example number 7 bhi dekho. Look at example number 7 as well. Example number 7.
AB is a line segment. P and Q are the points opposite on the opposite sides of AB, such that each of them is equidistant from A and B. AB is a line segment. P and Q are the points on the opposite sides of AB, such that each of them is equidistant from A and B. That means P ka A se distance, P ka B se distance, Q ka B se distance, Q ka A se distance, they all are same. Sare distances jo hain wo hume equal diye hue hain. Show that this line segment PQ एक मिनट ईच ऑफ देम इज इक्विडिस्टेंट ईच ऑफ देम मींस पी का ए से डिस्टेंस और पी का बी से डिस्टेंस बराबर है क्यू का ए से डिस्टेंस एंड क्यू का बी से डिस्टेंस अगर लिखा होता ऑल ऑफ देम आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ए एंड बी फिर सारे इक्वल होते सारे होते बट ईच ऑफ देम इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ए एंड बी देयरफॉर पी ए इज इक्वल टू पी बी एंड क्यू ए इज इक्वल टू क्यू बी यू हैव टू टेक इट लाइक दिस ठीक है एंड वी नीड टू प्रूव दैट पी क्यू इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ क्या ए बी देखो अगर हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की बात करते हैं तो परपेंडिकुलर यहाँ पे उसने पॉइंट सी लिया परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की दो प्रॉपर्टी होती हैं कि अगर ये एक लाइन दूसरी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो देन इट फॉल्स ऑन द लाइन देयर इट शुड मेक 90 डिग्री एंड इट शुड डिवाइड द लाइन सेगमेंट इनटू टू इक्वल पार्ट्स इसका मतलब हम ये प्रूव करना चाहते हैं कि इसके अराउंड 90 डिग्री का एंगल भी बन रहा है कोई दो बन जाएंगे तो बाकी के दो तो हो ही जाएंगे एंड सेकेंडली दिस पीसी दिस इज इक्वल टू सी क्यू दिस इज आवर टारगेट तो अगर मैं इसको प्रूव करने के लिए एक ट्राइंगल पी ए सी एंड सेकेंड ट्राइंगल पी ए सी बाहर से लिया तो इधर वाला भी क्यू ए सी सेकेंड ट्राइंगल मैं क्यू ए सी लेती हूँ सपोज पी ए सी एंड क्यू ए सी अगर हम ले अभी तो अभी देखते हैं कॉन्ग्रेंसी कर पाते हैं कि नहीं हम ए सी ए सी कौन पी ए इज इक्वल टू एक मिनट जस्ट ए मिनट जस्ट ए मिनट P A C and P B C लेना चाहिए गलत लिया आपने P A C and P B C एक मिनट कर रहे हैं आ जाओ आप आ जाओ A C A C कॉमन हो या P C P C कॉमन हो P A equal to P B given अब जो तीसरी चीज है ना That is problematic. We are not able to write the third thing for the congruency. Otherwise, until or unless we are not able to find the three things, we can't reach to the final step of congruency. So three things are needed, out of which two are available, but the third thing is not available to us. हमारे पास जो तीसरी चीज है वो दी ही नहीं अब इसके लिए तीसरी चीज के लिए हम क्या करेंगे मान लो जैसे अभी हम देख रहे हैं एक साइड पे मैं देखूं तो पीसी एंड पीए ये दो चीजें मेरे पास अवेलेबल हैं है ना और अगर मैं साथ ही इसका यहाँ पे एंगल वन मार्क कर देती हूँ यहाँ पे एंगल टू अगर किसी तरह से मेरे पास एंगल वन एंड एंगल टू इक्वल आ जाए देन कौन सा रूल बन जाएगा एस ए एस इसका मतलब एनी हाउ आई वॉन्ट एंगल वन टू बी इक्वल टू एंगल टू This seems to be difficult earlier when the paper used to be subjective because in this question, in a single question,
two congruencies are needed. Moreover, to prove this congruency, to go through this congruency, we need the other congruency. To have 1 to be equal to 2, we need to prove that triangle PAQ is congruent to triangle PBQ. So on side I am taking triangle PAQ. चलिए अगर मैं वो लेती तो आपको रट्टा लगता, आप कहते हैं कि ये क्यों, आपको लगा कि ये क्यों स्टार्ट करें, आप कह ही सकते थे अगर हम यही ले लेते हमारा टारगेट तो नहीं अचीव होता, हमारा टारगेट इन दोनों में बैठा हुआ है जहां पे मैंने स्पैरो बनाई है, यहीं पे बैठा हुआ है हमारा टारगेट, ठीक है। तो फिर हम मैंने इसीलिए इन दोनों को पहले उठाया, अगर so I am starting with my target, but there is some problem in between. I am taking the help of. This is mentioned. This is to prove. जैसे कि अपना रेस्टोरेंट में गए पिज्जा ऑर्डर करने की से पहले ही हमने बोला कि पिज्जा खा लिया जी, आप पैसे लो हमसे। जो प्रूव करना है वो गिवन है ना, तो बात ही खत्म हो गई। यहाँ पे लिखो पेपर में इट इज गिवन, तो व्हाट टू प्रूव, हैंस प्रूव्ड, ठीक है। सो हमें ये दो ट्रायंगल साइड पे लेने पड़ने हैं, हाँ पी इक्वल टू पी बी गिवन, ए क्यू इज इक्वल टू बी क्यू, दिस इज ऑल्सो गिवन, ये इसके इक्वल ये है ही इक्वल, सांझा है, दादी दोनों घरों की सांझी होती है ना, चाचा की बेटी की भी है, हमारी भी है दादी, है ना, हम कहते हैं हमारी भी है सांझी मंजी, ठीक है। तो ये ट्राइंगल्स क्या हो गए, कांग्रेस। जब ट्राइंगल्स कांग्रेंट हो गए तो हम कुछ भी उसमें से सीपीसीटी से उठा सकते हैं, तो माई नीड इज 1 and 2, तो आई कैन टेक 1 and 2, सीपीसीटी प्रूव। अब आ जाओ जरा एस ए एस, एस एस रूल से ट्राइंगल पी ए सी कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल पी बी सी, टू ट्राइंगल्स गेट कॉन्ग्रेंट, एंड व्हेन द ट्राइंगल्स गेट कॉन्ग्रेंट देन बाय सीपीसीटी वी कैन राइट व्हाट वी नीड, ए सी इज इक्वल टू बी सी, and when AC comes out to be equal to BC, what it means? It means that this PQ bisects AB. आधी बात हमने उसको प्रूव करके दिखा दी कि ये जो PC है वो AB को bisect करता है। राजविंदर सिट प्रॉपरली, when you will be owner of some company afterwards after succeeding in life then you can sit like this, जैसे अभी ले अभी आप स्टूडेंट हो, ठीक है। सो बनना है ऑनर, अच्छी बात है। So, हमें भी दे देना बीच में जॉब कोई छोटी मोटी। सो ये बाइसेक्ट हो गया, हमने प्रूव करना है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। हाँ जी, आप क्या कॉपीज के पेजेस टर्नओवर कर रहे हो बेटे, लुक एट द बोर्ड, प्रीते क्लोज द नोटबुक। चलिए यस, नाउ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब ये हुआ कि हमें यहाँ पे 90 डिग्री के एंगल्स भी चाहिए। लेट मी मार्क इट टू बी एंगल 3 एंड एंगल 4। यू नो व्हेनेवर वी नीड टू प्रूव टू एंगल्स टू बी 90 डिग्री ईच, फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड हैव देयर इक्वालिटी, हमारे पास दोनों एंगल्स इक्वल होने चाहिए। उसके बाद दोनों का सम क्या होना चाहिए, 180, ओनली देन बोथ विल बी 90 डिग्री ईच। एज फार एज इक्वालिटी इज कंसर्न्ड ऑफ 3 एंड 4, आई थिंक दे आर इक्वल, डू यू थिंक सो, वाई सो, because we have proved these two triangles are congruent, so 3 is equal to 4 by CPCT. ये जो congruency प्रूव करके आए हैं यही तो हमारा सारा काम कर रही है, so 3 is equal to 4 by CPCT, right? Now what is the sum of 3 and 4? 180 degree, they are on the straight line. Sum is 180, they are forming linear pair being on the straight line. Both are equal, one can be replaced by the another.
3 plus 3 180, 2 yeah. angle 3 is 180, therefore angle 3 is equal to 9. And so is angle 4. Agar 390 hai and 3 and 4 equal hai, to 4 bhi 90 ho gaya. PQ ne AB pe aisa war kiya ki isko C pe meet ki, meet karte hue 90 degree angles banaye, saath hi saath AC equal to CB bhi kar diya. Iska matlab this PQ is having all the qualities for becoming the perpendicular bisector of iska AB. Hence proved that PQ is perpendicular bisector of AB. Aise aa sakta hai. PQ is perpendicular bisector of AB, then which of the following is true? Which of the following is true? AC equal to BC, angle 3 and 4, 90 degree. Kuch bhi likh sakta hai, kuch bhi. Aise keh sakta hai, AQ is equal to PB, this angle is 90. Kuch baki sari cheeze aisi, bina matlab ki. To aapne wahan se matlab ki cheez pe bindi lagani hai, bina matlab ki cheez pe? Nahin. Theek hai? So don't think ki congruency chapter chhod do, kahan se MCQs, kahan se assertion reasoning aa jayegi isme se. Everything can be framed with an intelligent mind. You all are very intelligent. Dot ही लगाओ, better होता है दोनों. ये कोई बात हुई? हाँ, ये पता क्या होता है, मैं आपको बताती हूँ. पेपर में सबसे पहले केस स्टडी करना, केस स्टडी के क्वेश्चंस पहले. उसके बाद जैसे जब आपको 10 मिनट मिलेंगे ना पेपर रीड करने के लिए, उसके बाद वो वाले क्वेश्चंस करना जो डेफिनेशन कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हैं. उन पे टाइम नहीं लगता अगर आपको आते हो तो. अगर कन्फ्यूजन हो तो उन पे बहुत टाइम लगता है, बट अगर आपको डेफिनेशन कॉन्सेप्ट आते हैं तो वो क्वेश्चन फटाफट से हो जाते हैं. ठीक है? और फिर करना कैलकुलेटिव क्वेश्चंस. अगर किसी क्वेश्चन की कैलकुलेशन आपको लग रहा है कि ज्यादा टाइम ले रही है, छोड़ दो उसको. ठीक है? सबसे एंड में assertion reasoning, क्योंकि assertion reasoning में you have to think, you have to associate four statement with your question. Assertion reasoning में भी एक चीज देखना, अगर तो एक true एक false है, फिर तो बात ही खत्म हो गई, फिर तो सी और डी में से कुछ भी आएगा. अगर दोनों ट्रू होती हैं, फिर आपको ए और बी की तरफ देखना. अगर पेपर में नॉट ट्रू वाला ऑप्शन आता है, दैट्स ट्रू, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू, फटाफट नॉट ट्रू के ऊपर फॉल्स लिख लो. क्योंकि जब हम नॉट ट्रू को लिंक करते हैं ना चीजों के साथ, हमारे दिमाग में भूल ही जाता है कि हम क्या कर रहे थे. नॉट ट्रू का मतलब हम क्या ढूंढ रहे हैं, विच वन इज फॉल्स. ठीक है? नाइदर नोर का मीनिंग आपको पता होना चाहिए, आइदर और का मीनिंग पता होना चाहिए, आइदर दिस और दिस, नाइदर दिस नॉर दिस, इन दोनों में से कोई भी मतलब ठीक नहीं है या ठीक है ऐसे. ठीक है? इवन द मैच ऑफ द कॉलम्स ऑल्सो, फर्स्टली अपने मैच ऑफ द कॉलम के ऑप्शंस को देखना तक नहीं है, पहले फटाफट से सॉल्व करो. सॉल्व कर, जैसे आप सॉल्व कर लोगे ना, आपको फटाफट से पता चल जाना कि मैच ऑफ द कॉलम का कौन सा आंसर करेक्ट है. कुछ भी आ सकता है, डेफिनेशंस, एनीथिंग, एनीथिंग कैन बी देयर. ठीक है? अब तो पेपर ऐसा हो गया ना कि कुछ भी डाला जा सकता है, बोर्ड से आना पेपर, डेफिनेशन, एनीथिंग कैन बी देयर. ठीक है? क्योंकि हमने नवंबर टेस्ट का सिलेबस कंप्लीट कर लिया है ना. नवंबर टर्म इज कंसिस्टिंग ऑफ द सिलेबस दैट वी हैव ऑलरेडी फिनिश्ड, दिस वन. सो एक्चुअली वी विल डू द थोरो रिवीजन फॉर द नवंबर टेस्ट, राइट ना? दैट मींस फॉर वन होल मंथ वी विल डू द रिवीजन. ठीक है बेटे? क्योंकि उसके बाद सेकंड टर्म शुरू होनी है, उसमें हमारा फर्स्ट टर्म के सिलेबस का कोई रोल नहीं रहना. मोर ओवर सेकंड टर्म होनी भी सब्जेक्टिव है, उसमें कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है. ठीक है? चलो, कम टू एग्जाम्पल नंबर 3. आई थिंक वी हैव डिस्कस्ड और नॉट, आई डोंट नो. कर ली एग्जाम्पल नंबर 3, देखो जरा. कर ली है मुझे लगता है, मुझे भी लग रहा है एग्जाम्पल 3 हो गई है.
चलो आ जाओ फिर 7.3 का एक दो क्वेश्चंस रहते हैं वो कर लें। सेवन पॉइंट थ्री का थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड 7.3। टू साइड्स ए बी एंड बी सी ऑफ ट्राइंगल ए बी सी, देयर इज अ ट्राइंगल ए बी सी, टू ऑफ इट्स साइड्स आर ए बी एंड बी सी। अनदर ट्राइंगल इज पी क्यू आर, वी आर गिवन दैट ए बी साइड is equal to PQ side, AC side is equal to PR side, and median AM is equal to median PM. अच्छा ये वाली इक्वल है BC, मैंने साइड्स गलत लिखी, बीसी एंड क्यू, बीसी इज इक्वल टू क्यू आर, दिस इज क्यू आर, दिस साइड इज इक्वल टू दिस साइड, दिस साइड इज इक्वल टू दिस साइड, एंड इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, मीडियन दोनों इक्वल है। हर्षिता व्हाट डू यू मीन बाय मीडियन, मीडियन के बारे में आपके क्या विचार है? What do you mean by median? कोई विचार नहीं है? गौरव अच्छा और कुछ बैठ जाओ बैठते जाओ साथ डिवाइड द ट्रायंगल इनटू टू ट्रायंगल्स, वो तो दिख ही रहा है जी। आ ठीक है काफी हद तक ठीक है। एनी स्टूडेंट ऑनलाइन स्टूडेंट हु कैन गिव द डेफिनेशन ऑफ मीडियन, जे जे सिस्टर्स कम फॉरवर्ड गिव मी द डेफिनेशन ऑफ मीडियन, एनीवन, ईशानी अंशिया कैन यू गिव द डेफिनेशन ऑफ मीडियन, नहीं जीवन ठीक बताइए डेफिनेशन। चलिए लिसन, घर से चले स्कूल पहुंचे और स्कूल आके नाइन्थ सी में बैठे, ठीक है, जिस कारण रास्ते में हम कहीं नहीं जाते, हम अच्छे बच्चे हैं, ठीक है ना। स्टार्टिंग फ्रॉम होम रीचिंग इन द स्कूल एंड सिटिंग इन नाइन्थ, similar is similar concept for goes for median, starting with the vertex falls on the opposite sides and meets the opposite side at its midpoint, at its midpoint, ya fir aap keh sakte ho starting from the vertex falls on the opposite side and divides the opposite side into two equal parts, starting from the vertex falls on the opposite side and meet the opposite side at its midpoint. Median की जो definition है वो यही है कि जो जिस side पे fall करती है उसी को divide करती है two equal parts में। कुछ बच्चों को ये misconception होता है कि median जो है वो 90 degree पे fall करती है। Median is not falling on the nine. जब भी आपकी height measure की जाती है, sports वाले sir लेके जाते हैं, वो आपको बोलते हैं 90 degree के एंगल पे खड़े हो, कभी ऐसे खड़े हो कि हाइट मेजर की किसी ने, हमारी हाइट ठीक आएगी, है ना। व्हेन वी आर मेजरिंग आवर हाइट वी ऑलवेज स्टैंड ऑन द 90 degree, हम मीडियन नहीं बनते, तब हम क्या बनते हैं, परपेंडिकुलर। सो मीडियन जो होती है, मीडियन नेवर मीट्स द ऑपोजिट साइड एट 90 degree, व्हेन इट मीट्स द ऑपोजिट साइड एट 90 degree इट बिकम्स अ स्पेशल केस एंड इट बिकम्स अ ऑल्टीट्यूड, स्टार्ट फ्रॉम डैश
falls on dash and meet the opposite side at itself. This is the definition of meeting. So I'm telling you, यही definition, यही concept है जो हर एक question में बीच बीच में mix up हुए पड़े हैं, ठीक है ना? कहाँ से mix up वाली चीज बन के question आ जाएगी, we don't know. So the only way to do your paper thoroughly and correctly is to have this NCRT in front of you and just search out smaller to smaller concept and revise it for. उधर ही चल जाओ बेटे, चलिए. मीडियन AM इज इक्वल टू मीडियन PM. But we need to prove that first is ABM congruent to PQM. ABM and PQM में AB equal to PQ given. AM is equal to PM. अब हम median की property लगा लेते हैं. हमें गिवन है BC इज इक्वल टू QR. हमारा ट्रायंगल ये वाला है गोपाल जी, हम इससे बाहर नहीं जा सकते. होगा कैसे होगा वही तो बता रहे हैं. साइन BC का है, पूरी साइड का है, पूरी साइड BC का साइन है QR के इक्वल का. तो जो BM है वो BC का हाफ है, डू यू एग्री? और जो QN है वो QR का हाफ है. BM इज इक्वल टू QN. दिस इज ड्यू टू मीडियन. मीडियन डिवाइड्स ऑपोजिट साइड्स इनटू टू इक्वल पार्ट्स. हम कोई भी इक्वल पार्ट ले सकते थे, हमारी रिक्वायरमेंट BM की थी, हमने BM लिख लिया. उधर हमारी रिक्वायरमेंट QN की थी तो QN लिख लिया. यूक्लिड चला गया पर बहुत सारी यादें अपनी छोड़ गया. यूक्लिड ने हमें बताया था दैट सेम नंबर्स कैन बी मल्टीप्लाइड टू बोथ साइड. सो आई मल्टीप्लाइड 1/2 एंड द रिजल्ट विल बी द सेम. सो BM इज इक्वल टू QN. ट्रिपल एस रूल से ट्राइंगल ABM कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल PQN. ट्रिपल एस रूल से ABM एंड PQN दे गॉट कॉन्ग्रेंट टू ईच अदर. नेक्स्ट पार्ट इज ABC इज कॉन्ग्रेंट टू PQR. इन ट्राइंगल ABC एंड ट्राइंगल PQR. कल सारे स्टूडेंट्स के लिए एक होमवर्क है, हर बच्चा ट्राइंगल चैप्टर के दो दो MCQs फॉर्म करके लाएगा अपनी तरफ से. एंड ऑनलाइन स्टूडेंट्स ऑल्सो फ्रेम टू MCQs फ्रॉम ट्राइंगल चैप्टर योर सेल्फ, बिना नेट नोट से इधर उधर से देखे, अपनी तरफ से बनाना MCQ, ठीक है? सो ABC एंड PQR हमने दो ट्राइंगल लिए. जो चीजें गिवन है वो लिख लो. AB इज इक्वल टू PQ. AM तो उसमें है ही नहीं, ट्राइंगल के अंदर बैठी है वो, बाहर आएंगे, ठीक है ना? घर के बाहर जो खड़ा है घर का बंदा वही बाहर वाले बंदे से डील करेगा. घर पे कोई आता है, हम मोस्टली बड़े बाहर जाके डील करते हैं. ये नहीं कि अंदर बैठे, रितिका अंदर बैठे हो, आ जाओ बाहर, ठीक है? BC इज इक्वल टू QR. हाँ, PQR. क्या उससे सही बोल रहा है? जो हमने जो ऊपर वाली कॉन्ग्रेंसी की है उसी का सीपीसीटी यूज करो. ABC इज इक्वल टू PQ1. एंगल ABC इज इक्वल टू PQ. विच रूल? SAS. बेटे एंगल चाहे ए बी सी यहाँ तक हो, चाहे इसको मैम की ऑफिस तक ले जाओ लाइन को,
एंगल ने वी रहना, उसने नहीं चेंज होना, ठीक है ना। सो चाहे ए बी एम को, एंगल इज ऑलवेज आइडेंटिफाइड फ्रॉम इट्स सेंटर लेटर, जब तक सेंटर लेटर नहीं चेंज होगा एंगल वही रहेगा। तो वेदर आई एम टॉकिंग अबाउट ए बी एम और आई एम टॉकिंग अबाउट ए बी सी, इट इज वन ऑफ द सेम थिंग। सो ए बी सी इक्वल टू पी क्यू एन। सो रूल कौन सा बना? एस ए एस, एस ए एस रूल से ट्राइंगल्स हो गए हमारे। Hence proved. ठीक है, this is all about the triangle chapter. Form two assertion reasoning and two MCQ from the chapter. देखते हैं आप कैसे बना के लेके आते हो। Which theorem 7.6? किसके? बेटे जो whatever is did, whatever this is deleted, whatever is deleted, why to concern about that? That is deleted. अगर इतनी नॉलेज चाहिए तो फ्री पीरियड आ जाना, बता दूंगी कि कैसे थ्योरम्स का। अगर आपको पसंद है ये थ्योरम्स, आप सीखना चाहते हो, यू कैन कम एंड आई विल टीच। ठीक है गुरपाल सिंह जी, दिस इज ऑल अबाउट ट्रायंगल चैप्टर। टाइम इज ऑलमोस्ट फिनिश्ड। इफ यू वांट टू आस्क एनीथिंग, ऑनलाइन स्टूडेंट्स सुन भी रहे हो कि बस ऐसे ही है, किसी ने बारबी डॉल लगाई हुई है तो किसी ने सुपरमैन। लिसनिंग दीपाली कह रही है, यस वी आर लिस्टिंग। जबजी डू सेंड द अटेंडेंस, ओके जबजी इज देयर, ठीक है ओके।